अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आज हम बहुत ही मज़ेदार रेसिपी बनाने वाले। आज हम बना रहे हैं कोरियन स्नैक्स। तो इसके लिए हमने लिए हुए आलू, लहसुन, मैदा 4 चम्मच डालेंगे, 4 चम्मच कॉर्नफ्लोर, हरा धनिया और एक हरा मिर्च, इसको बारीक बारीक काटा हुआ है। आलू को हमने छीला हुआ है। अभी इसको हम छोटे छोटे पीस बना लेंगे और इसको बॉयल कर लेंगे। इतने छोटे काट के अभी इसको बॉयल करना है। अभी इसको हम 10 मिनट बॉयल कर लेंगे और फिर इसको चूल्हे से उतार देंगे। तो आलू हमारे तकरीबन बॉयल हो चुके हैं। 1 मिनट के बाद इसको उतार देंगे। अभी हम सॉस बना लेंगे। जब तक ये ठंडे होते हैं इसको हम बाद में पीस लेंगे। तो सॉस बनाने के लिए हम घी डाल लेंगे। 1 चम्मच लहसुन को आपने बिल्कुल इस तरह बारीक काटना है। तो लहसुन शामिल कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। लहसुन को हम थोड़ा सा ब्राउन कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डालेंगे। 4 चम्मच मैदा, में थोड़ा थोड़ा पानी शामिल करना है। चम्मच को हिलाते रहना है और इसको अच्छी तरह मिक्स करना है। तो इस तरह पेड़ा बनाना है अपने। आलू को अच्छी तरह पीस लेंगे। अब इसमें ये जो हमने सॉस बनाया था ये शामिल कर लेंगे, हरा धनिया और हरी मिर्च, और थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर शामिल कर लेंगे इसमें। नमक डालेंगे 1 चम्मच और इसको हाथ से अच्छी तरह गूंद लेंगे। तो ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह कितना मज़े का कोरियन स्नैक्स तैयार हो चुके हैं। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।